आज जुमेरात को जिला मेदक में एक चलते कंटेनर लॉरी में जबरदस्त आग लगने का वाक़ा पेश आया। तूफान के करीब नेशनल हाईवे NH 44 पर सफर कर रही एक कंटेनर लॉरी में अचानक आग भड़क उठी, जिसमें 8 कारें मौजूद थे जो कंटेनर के साथ जलकर खाकस्तर हो गई। ये कंटेनर महाराष्ट्र से हैदराबाद जा रहा था और मुकामी लोगों की तरफ से फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक कंटेनर में 8 बिल्कुल नई मारुति सुजुकी कारें मौजूद थी जो आग की लपेट में आ गई। जैसे ही आग के शोले लम्हों में पूरे कंटेनर में फैल गए, अंदर मौजूद तमाम 8 कारें मुकम्मल तौर पर राख हो गई। कौमी शाहरा पर मुसाफिरों में खौफ व हरास फैल गया, क्योंकि अचानक आग के शोले और धुएं के गहरे बादल हवा में उड़ने लगे। दूर दूर तक धुएं के बादल दिखाई दे रहे थे। पेश है इस खुसूस में यहाँ के कुछ झलकियाँ। ब्यूरो रिपोर्ट siasat.com।